नमस्कार दोस्तों, मैं राजेश राक्टा आपका स्वागत करता हूं। आज हम वस्त्र धोती का अभ्यास करेंगे। वस्त्र धोती उन लोगों के लिए बहुत बेनिफिशियल है जिनको श्वास संबंधी रोग, गले से संबंधित रोग, खांसी, पित्त संबंधित रोग और कफ से संबंधित 20 प्रकार के रोगों में वस्त्र धोती कारगर है। जिन व्यक्ति का कफ अत्यधिक जमता है, पेट में अपच रहती है, उन लोगों के लिए भी वस्त्र धोती बहुत फायदेमंद है। जैसे कि नाम से ही पता चल रहा है, वस्त्र धोती, यह एक धोती है। धोती का अर्थ है धोना। यह हमारे मुखमंडल से लेके हमारे स्टमक तक के सभी अंगों को धोती है, प्रक्षालन करती है। इसी कारण से इसका नाम धोती है। धोती के लंबाई और चौड़ाई के बारे में शास्त्र कहते हैं, चतुरंगुल विस्तारम हस्त पंचदशायतम गुरुपदिष्ट मार्गेण सिक्तम वस्त्रम शनैः ग्रसेत। यानी इसकी जो चौड़ाई है, 4 अंगुल इसकी चौड़ाई है, इस प्रकार से 4 अंगुल चौड़ाई, और 15 हाथ इसकी लंबाई है। 15 हाथ यहाँ से लेकर हमारी कोहनी तक, एक हाथ की लंबाई इतनी है, तो 15 हाथ इसकी लंबाई है। धोती को गर्म पानी में गीला करने के पश्चात थोड़ा सा लवण युक्त पानी में, उसके बाद मुखमंडल से धीरे धीरे इसको इंसर्ट करते हैं, अपने पेट तक पहुंचाते हैं। जैसे ही ये पेट तक पहुंचती है, वैसे ही ये सारे अतिरिक्त पित्त और कफ को बाहर निकालती है। मैं इसका डेमोन्स्ट्रेशन आपके सामने करता हूं, आप इसे देखें। शुरू में आप इस कपड़े को ऐसे खुला रख सकते हैं। यदि आपका अभ्यास हो जाए तो फिर इसको ऐसे भी डायरेक्टली आप ले सकते हैं। और इससे पहले कि आप इसको इंसर्ट करें अपने मुखमंडल में, उससे पहले आप थोड़ा सा पानी भी ले सकते हैं, जिससे कि हमारा फूड पाइप थोड़ी गीली हो जाए, ड्राई ना रहे, जिससे कि वस्त्र आसानी से चला जाए।
इस प्रकार से मैंने वस्त्र धोती का आहरण किया। वस्त्र धोती को जब हम करते हैं उससे पहले एक दो सावधानियां हमें बरतनी है। यदि वस्त्र धोती करते करते आपके 15 मिनट हो जाए, यानी आप ले रहे हैं, आहरण कर रहे हैं और 15 मिनट बीत जाए, तो वैसे ही तुरंत हमें इसे बाहर निकालना है, क्योंकि 15 मिनट बाद हमारा डाइजेशन होना शुरू हो जाता है और यह पचना शुरू हो जाती है। यदि यह पचना शुरू हो जाए तो घबराने की ज़रूरत यहाँ पे नहीं है और सारी की सारी धोती को निगल जाए और यह मल द्वार से निकल जाती है। लेकिन हमें ऐसा रिस्क नहीं लेना है, इसलिए 15 मिनट से पहले ही इसको बाहर निकाल देना है। आपसे अंत में एक करबद्ध प्रार्थना है, इसे अपने आप ना करें, किसी योग्य गुरु जो इसका जानकार है उनके सानिध्य में इसका अभ्यास करें, क्योंकि उनके सानिध्य में रह के आप इसका बेनिफिट पूरा उठा सकते हैं। और मेरा उद्देश्य केवल प्रदर्शन करना ही नहीं, बल्कि ऐसी परंपरा जो हमारी ऋषि परंपरा है उसको सामने लाना और उसके महत्व को समझना और बताना है। मुझे उम्मीद है आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा और इसका अभ्यास आप किसी योग्य गुरु के सानिध्य में ही करेंगे और पूरा इसका बेनिफिट लेंगे। आप प्रसन्न रहे, खुश रहे, स्वस्थ रहे। नमस्कार।